नबीम ने फरमायांजल कयामत वाले दिन अल्लाह के यहाँ दर्जे के अतबार से बदतरीन है वो शख्स कि जिसने अपनी आखिरत को दुनिया के बदले घमाया होगा तबाह किया होगा इसकी तशरी वह लिखा है कि वो बंदा जो अपनी दुनिया हासिल करने के लिए या किसी दूसरे बंदे की दुनिया के हसूल के लिए अपनी आखिरत को मर रखता है और दुनिया को मुकदम करता है तो ऐसा बंदा बेवकूफ़ है यानी कि बंदा ख़ुद अपना वो मकाम व मनसब हासिल करने के लिए कि जिसका वो अहल ही नहीं है उसके लिए झूठ बोलता है किसी से धोखा करता है या फिर किसी के हक में ना हक गवाही देता है झूठी गवाही देता है और उस झूठी गवाही की बुनियाद पर उस शख्स को वो मकाम मकामो मनसब अता कर दिया जाता है जिसका वो अहल नहीं है तो ये दुनिया के बदले आखिरत को ख़राब करना है और इसी के मतलब वामा लिखते हैं कि ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं आपका हजूर आल सलाम ने ये जो फरमाया है कि अल्लाह के यहाँ ये बदतरीन शख्स होगा कि अपनी दुनिया की खातिर या गैर की दुनिया की खातिर उसने अपनी आखिरत को तबाह किया होगा और बरोज़ अशर ऐसा बंदा अल्लाह के यहाँ बहुत ज़्यादा बुरा होगा महूस होगा और बदतरीन होगा